तो दोस्तों फ़िलहाल दो जेसीबी आ गया है, साइड में चिमनी था बगल में, तो आप देख सकते हैं हवा खड़ा करने का कोशिश कर रहे हैं। एक स्कॉर्पियो इसी मलबा के अंदर दबा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ का दृश्य। और ये स्कॉर्पियो इसमें अरे हटिए ना भाई, उधर क्या कर रहे हैं ये?